सीमू के सफर ये है पर माँ की आंचल। हाँ। ये आंचल का आप लोग आशीर्वाद दीजिए कि हमेशा यूं ही बना रहे और लंबी उम्र रहे इनकी, ताकि आंचल अपना बनाए रखें। आज मम्मी की शादी की सालगिरह है, 57 साल हो गए एनिवर्सरी को, और आशीर्वाद दीजिए कि 100 से भी आगे जाए। ठीक है। हेलो गाइस, ये है मेरी मम्मी मिली जिनसे। आप कुछ कहेंगी जनता से? ये हमारी बेटी है। हाँ, और आगे बेटा बेटी सब लोग सुखी रहे, स्वस्थ भगवान रहे, का आशीर्वाद बना रहे, सब पूरे तरक्की परिवार पे। ठीक है, तरक्की कर रहे हैं। आप लोग भी इनको आशीर्वाद दीजिए, इनकी शादी की सालगिरह की शुभकामनाएं। देखिए ये आंचल हटा रही है, लेकिन हम हटाने नहीं देंगे। ठीक है, हम हटा रहे हैं किनारे से। चलिए, मैं अपनी मम्मी का पैर छू रही हूँ। देखिए माँ मेरी आशीर्वाद दे रही हैं।